तो भाई ये है मेरी बुलेट क्लासिक 350 एमराल्ड ग्रीन। और चलो एक इसका राइड रिव्यू लेते हैं और आप लोगों को देते हैं इसका राइड रिव्यू। भाई पहले तो मैं बता दूं मैंने कितनी चला रखी है, 265 किलोमीटर। ये राइड रिव्यू लेते हैं भाई इसका। तो साउंड सुनो भाई गाड़ी की, सुनाऊं क्या? ये लो भाई, ओए होए क्या ही भागती है भाई, क्या ही भागती है। भाई जो लोग भी सोच रहे हो ना रॉयल एनफील्ड लेने का, भाई आंख बंद करके ले लो। कुछ सोचने की ज़रूरत नहीं है भाई, रॉयल एनफील्ड के लिए कोई सोचता थोड़ी थी है। भयंकर बाइक है भाई।